नाजरीन, अहम खबर से आगाह करते हैं। एहसान उल्लाह सुप्रा की रिपोर्ट के मुताबिक कोऑर्डिनेटर वज़ीर आला पंजाब और रुकने असम्बली सायरा अफजल तारड़ ने मौजूदा सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र कादराबाद बैराज का दौरा किया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद, SE इरीगेशन और मुतल्लिका महकमों के सरबराहान ने फ्लड की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। सायरा अफजल तारड़ ने हिफाजती इंतजामात और रिलीफ सरगर्मियों का जायजा लिया और मुतल्लिका इदारों को हिदायत की कि मुतासरा इलाकों में रिलीफ इकदाम मजीद मौसर बनाए जाएं ताकि आवाम को फौरी रिलीफ फ्राहम की जा सके। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए B42 न्यूज़।